हेलो गाइस, दिस शो बॉय रावत राइडर बैक अगेन विद न्यू वीडियो। और आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा जो आप लोग सब प्रॉब्लम फेस कर रहे होंगे इसके बैक साइड चैन के वहाँ पर जो आपको आवाज़ आ रही होगी। बहुत से मेरे भाई लोगों की बाइक सर्विस सेंटर में चली गई है इस वजह से। तो मैं बताऊंगा आपको कि इसमें मतलब ये प्रॉब्लम रियल है या नेचुरल है इस बाइक में। तो इस वीडियो को पूरी देखें एंड तक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो यार मैंने एक वीडियो डाली थी कुछ दिन पहले जिसमें मैं सर्विस सेंटर में गया था और अपनी बाइक दिखाई थी मैंने वहाँ जाकर। तो मैं प्रॉब्लम फेस कर रहा था कुछ दिन पहले। फिलहाल मेरी बाइक में वो प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि मेरी प्रॉब्लम बिल्कुल ठीक हो चुकी है। तो मैं सर्विस सेंटर गया था जिस वीडियो में आप लोग कमेंट कर रहे थे कि हाँ हमारी बाइक में भी सेम प्रॉब्लम है। कोई कह रहा था कि हमारी बाइक वहाँ चले गई है और 5-6 दिन से सर्विस सेंटर में है और मैंने उनको बोला है कि बाइक प्लेस करें, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। ये प्रॉब्लम जो है वो नेचुरल है मिट्योर में, जो कि इसकी ABS की साउंड की आवाज़ है। एक इसकी ABS की साउंड की आवाज़ है और एक इसकी ब्रेक की साउंड की आवाज़ है। तो इसमें दो आवाज़ है। तो आपको जो ब्रेक का साउंड है वो ठीक करवाना, ना कि ABS वाला, क्योंकि इसमें दो आवाज़ निकल रही है जो कि मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगा। मतलब लास्ट में मेरे में उसमें आपको प्रॉपर सुनाई तो नहीं देगी क्योंकि अब मेरी बाइक में बिल्कुल ठीक हो चुका है, बट फिर भी मैं कोशिश करूँगा कि आपको दिखा सकूँ। और फिलहाल आप क्लिप देखिए जो मैं सर्विस सेंटर में गया था। एक तो और ना जैसे धीरे चलाता हूँ ना तो कहीं पर भी मोड़ रहा हूँ तो आवाज़ आती है। देख लो एक बार चला के आप। क्या चीज़? मैं अगर चला के देख लूँ, धीरे चलाओगे ना जब आती है, तेज़ में तो नहीं आती। वो चैन तो ऑयलिंग करवा। हाँ, चू चू करके ना बहुत आवाज़ आती है। कभी यार इसमें बीच बीच में मॉइस्चर की भी साउंड आने लग जाती है, जिससे आपको बिल्कुल घबराना नहीं है। उसमें ऐसा होता है कि आपकी बाइक अगर घर में खड़ी होगी, चल नहीं रही होगी, तो तब आएगी आपको आवाज़। अगर आपकी बाइक चलती रहेगी तो उसमें तब आपको बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि तब वो आपको आवाज़ नहीं आएगी। और ये जो ABS की साउंड है ना, ये बिल्कुल नेचुरल है, इसमें आप घबराओ मत। मैं आपको चला के दिखाता हूँ एक बार अपनी बाइक। पहले एक बार मैं ऐसे यहीं पे चलाऊंगा और एक बार फिर मैं आपको चला के दिखाऊंगा रोड पे। देखना, आप नोटिस करना कि आपको कुछ सुनाई देता है या नहीं देता। बिकॉज अभी तो मेरा बिल्कुल सही हो चुका है, तो शायद आपको नहीं सुनाई देगा, बट मैं फिर भी कोशिश करता हूँ। तो अभी मैंने अपनी बाइक कर रखी है ऑन, फिलहाल खड़े खड़े में। तो अभी आप पहले ऐसे सुनिए, उसके बाद मैं इसको रन करूँगा तब सुनना। तो देखते हैं कैसे में आपको आवाज़ आएगी। चलिए। यार फिलहाल मेरे को तो अपनी बाइक में बिल्कुल भी आवाज़ नहीं लग रही, क्योंकि जिस दिन मैं सर्विस सेंटर पे गया था उस दिन में उन्होंने मेरी बाइक पे ज़्यादा कुछ नहीं किया था, सिर्फ ऑयलिंग करी थी पीछे की साइड और चैन टाइट करी थी, जिस वजह से मेरी आवाज़ बिल्कुल चली गई थी। और अभी तो मेरे को बिल्कुल इसमें खड़े करके तो बिल्कुल साउंड सुनाई दे नहीं रहा है। तो अभी मैं आपको चला के दिखाता हूँ। यार ये कोई भी साउंड हो सकता है, फ्यूल इंजेक्टर का मोटर साउंड भी हो सकता है, या फिर ABS का साउंड भी हो सकता है, या मॉइस्चर का साउंड भी हो सकता है। तो फिर भी आप एक बार सर्विस सेंटर पर ज़रूर विजिट कर लें, जो आपको खुद ही बता देंगे कि किस चीज़ का साउंड आ रहा है, और आप जाके ठीक करवा लीजिए अपनी बाइक को। तो मैं आपको चला के दिखाता हूँ कि ये कैसे लग रही है। तो अभी चलते हैं, हम इसको रन करते हैं फिर देखते हैं। तो बस यार आज की वीडियो में इतना ही था। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। बस अपनी बाइक का ख्याल रखें और सर्विस सेंटर पे दिखा लो, और अगर वो वेट करने के लिए बोले तो वेट करो। बट यार किसी बंदे की यार 4-5 दिन से वहीं पे खड़ी है बाइक, तो जिसके लिए मेरे को बहुत बुरा लग रहा है। बट ये नॉर्मल साउंड है यार, आप उनको सर्विस सेंटर वालों को बोलो और अपनी बाइक जल्दी से जल्दी वापस लो और मज़े लो। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले बाय बाय, टेक केयर एंड कीप लविंग रावत राइडर।